चलो चिमकांडियों को सैलरी देने से पहले कुछ पैसे घपला मार देती हूँ। चलो सब लोग आओ। अबे चिंकी चल बाजू हट, पहले मुझे सैलरी लेने दे। बेबी तुमने बहुत दिल लगाकर काम किया है, इसलिए बॉस ने कहा है 2 लाख देने के लिए। अरे जानो मुझे इतने पैसे की क्या जरूरत, मेरा पैसा तो तुम हो, ये लो इतने पैसे तुम रख लो। अरे गरीब पीछे हट, पहले मुझे लेने दे। चलो मैम जल्दी से मेरा पैसा दे दो। अरे को तुम भी मेरे खास आदमी हो, तुम्हारे लिए भी यह लो 1.5 लाख रुपए और जाकर मौज करो। मैम आधे पैसे आप रख लो, आपकी वजह से मैंने कंपनी में बहुत पैसे घपले किए हैं। मैडम मेरा भी सैलरी दे दीजिए। हाँ चिंकी ये लो तुम्हारी सैलरी। मैडम जी मेरा भी सैलरी दे दीजिए। अभी भी तू बचा है क्या? चल मैं तुझे बहुत पैसे देती हूँ, लेकिन तुझे कंपनी में पैसों का घपला करना होगा। अरे मैडम जी आप पागल हो क्या? थोड़े से ज्यादा पैसों के लिए मैं कंपनी में चोरी थोड़ी करूंगा।